नंबर 1, किंगफिशर। यह पानी में 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से गोता लगाता है और मछली को पता भी नहीं चलता कि कब पकड़ी गई है। नंबर 2, बैंडेड मंगूस। यह झुंड में मिलकर कोबरा सांप पर हमला करता है और हर सदस्य बारी बारी से काटकर सांप को थका देता है। नंबर 3, पेलिकन। यह झुंड में मिलकर मछलियों को उथले पानी में घेरता है और एक साथ अपनी थैली में भरकर खा लेता है। नंबर 4, शेर दिन में 20 घंटे सोता है और बाकी 4 घंटों में इतना खतरनाक शिकार करता है कि जंगल कांप जाता है। नंबर 5, बराकूडा। यह सैकड़ों की तादाद में चक्कर लगाता है और मछलियों को इतना कंफ्यूज करता है कि वो भाग नहीं पाती हैं।